मैं तेरे लिए पानी लेने जा रही हूँ। 2 बजे से पहले बाहर मत निकलना, मंजुलिका तुझे मार देगी। कौन है ये मंजुलिका? खून पीने वाली चुड़ैल। इस नौकरी के चक्कर में कहाँ फंस गया मैं? कौन है? कौन है? रात के 2 बजे से पहले भाग जा, नहीं तो मंजुलिका तुझे मार देगी। कौन है मंजुलिका? वही जो तेरे लिए पानी लेने गई है। अंजुलिका, मंजुलिका, लेकिन वो तो अंजुलिका है। मैं हूँ अंजुलिका, जाकर उसके पैर देख कर आ। आगे मंदिर है, वहां जाके छुप जा। पंडित जी, मुझे मंजुलिका से बचा लीजिए।